तो जी एक और प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया BHGF सिस्टम ने। थैंक्स BHGF सिस्टम, थैंक्स MD सर। BHGF का जो कप सिरप है अलग ही प्रकार से इसको डिजाइन किया है। फ्रेंड्स बताना चाहूँगा मार्केट के अंदर कप सिरप आपको और भी देखने का मिलेगा, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट और भी मिलेंगे, अंग्रेजी दवाई भी मिलेगी, लेकिन फ्रेंड्स BHGF ने कप सिरप को लॉन्च क्यों किया? फ्रेंड्स बताना चाहूँगा मार्केट के अंदर सन 2015 के अंदर एक आंकड़ा निकाला था जो गवर्नमेंट ने कम से कम 300 ऐसे कप सिरप थे जिसको बैन कर दिया। क्यों, वाई? फ्रेंड्स बताना चाहूंगा कि मार्केट के अंदर वो जो कप सिरप चल रहे थे, जैसे कोरेक्स नाम का एक ऐसा सिरप था जो ब्रांड था, और उसी कप सिरप से लोगों की बहुत सारी जो तकलीफ थी, जैसे खांसी वगैरह थी, लंग्स के अंदर कुछ इन्फेक्शन थे, वो खत्म उससे होते थे। लेकिन फिर भी गवर्नमेंट ने उसको बैन क्यों किया? फ्रेंड्स बताना चाहूंगा कि उस कप सिरप को दवा के रूप में नहीं बल्कि नशे के रूप में लोग उसको यूज करते थे। लेकिन उसी के चलते हुए अपने जो MD सर, उनका जो विजन, उनकी सोच के ऊपर उन्होंने जो सर्वे किया और उन्होंने एक ऐसा जो आयुर्वेदिक का जो कप सिरप है इसको लॉन्च किया, क्योंकि फ्रेंड्स ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके अंदर कोई नशा नहीं आता, और जो अपनी बीमारी है, जो अपने हेल्थ से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित जो परेशानी है उसको खत्म करेगा जड़ से। यानी आयुर्वेदिक फॉर्म में इसको प्रोडक्ट को लॉन्चिंग किया गया है। और फ्रेंड्स जो अपने अंदर लंग्स होते हैं, लंग्स के अंदर जो इन्फेक्शन होता है, अपने गले के अंदर क्रास जैसी, बलगम वगैरह या फिर रीति खांसी आती है, उस खांसी को 100% जड़ से खत्म करने का काम करता है। और फ्रेंड्स इसको अपने यूज कर सकते हैं 5 ml सुबह और 5 ml शाम को। अगर फ्रेंड्स आपकी एज 20 साल है, 25 साल है, तो इसको आप 10 ml ले सकते हो सुबह और शाम, खाना खाने के बाद में इसको यूज कर सकते हो। तो थैंक्स फॉर BHGF सिस्टम की, जिसकी वजह से इंडिया की जो एक नंबर कंपनी बनने जा रही है BHGF। यानी फ्रेंड्स BHGF दिनों दिन, हर रात, हर टाइम, हर घंटे, हर मिनट ग्रोथ पे होती जा रही है। यानी जो प्रोडक्ट BHGF के पास में नहीं थे, अदर कंपनी के पास में प्रोडक्ट नहीं थे, वही प्रोडक्ट लॉन्चिंग कर रही है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स ऐसे नए नए लेटेस्ट प्रोडक्ट, नए नए लेटेस्ट जानकारी आप तक मिलती रहेगी।